हेलो व्यूअर्स, आज जिस टॉपिक में हम बात करेंगे वो कैमरा प्रॉब्लम है। वो नया प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी पुराना प्रॉब्लम है। लीजिए देख लीजिए, आप कैमरा फेल आ रहा है, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। सैमसंग J2 का कैमरा फेल प्रॉब्लम, ठीक है। जब भी कैमरा ओपन करता हो तो इसको फेल हो जाता है। तो पहले हम क्या करते हैं, इसका सॉल्यूशन तो हम बताएंगे। पहले एप्लीकेशन में जाके इसका जो डाटा है हम क्लियर कर देगा, ठीक है। कैमरा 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 ये कैमरा डाटा क्लियर। अब फिर से कैमरा ओपन करना है, ठीक है। देख लीजिए आप, कैमरा ऑन हो गया। और जब हम बैक करके ऑन कैमरा ऑन करता हूँ तब कैमरा फेल आ रहा है, ठीक है। तो हम सोल्यूशन इससे जरूर बताऊंगा, तो वीडियो के अंत तक देखते रहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम डेस्कटॉप में चला जाता हूँ और आगे देखता हूँ जो इसका जो फाइल है, कौन सा फाइल हमको प्लस करना है, ठीक है। तो सैम मोबाइल ओपन करता हूँ, सैम मोबाइल www.sammobile.com। इसमें फार्मर में क्लिक करना है, ठीक है। फार्मर में जाके आपका जो सैमसंग का जो मॉडल नंबर है इसमें लिख देना है। जैसे कि मेरा मॉडल नंबर है सैमसंग J200, इसमें हम टाइप कर दे रहा हूँ और सर्च करता हूँ, ठीक है। देखिए SM J200G। हाँ, पहले सेलेक्ट कंट्री चूज़ करना है। जैसे कि हम इंडिया वाले हैं, इसमें इंडिया चूज़ करना है, INH। इसमें देख लीजिए जो लेटेस्ट फाइल है उसको हमको नहीं डाउनलोड करना है, ठीक है। उसका जो पुराना वाला जो वर्जन है उसमें फ़ोन में जाकर चेक कर लीजिएगा, बेसबैंड वर्जन। इसमें देखिए 2017 वाला जो भी वर्जन है उसका डाउनलोड करना है, ठीक है। जैसे कि हम 2018 में नहीं चूज़ करना है, 2017 का जो लेटेस्ट फाइल है ये वाला, मतलब कि 2017 में कोई भी फाइल आपको डाउनलोड करना है। मान लीजिए ये हमको डाउनलोड करना है, ठीक है। इसी तरह आप भी डाउनलोड कर लीजिए। मेरा पहले से ये फाइल डाउनलोड किया है, ठीक है, आपको दिखा रहा हूँ इसलिए। तो ओडिन को पहले ओपन करता हूँ, वो जो फाइल है उसको लोड करना है, ठीक है, PDF फाइल। पहले फ़ोन को कनेक्ट करना ज़रूरी है, उसके बाद फाइल चूज़ करना है और स्टार्ट मार के स्टार्ट कर दिया हूँ, ठीक है। और वेट करना पड़ेगा थोड़ा, जब तक ना पूरी फ्लैश हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों, मैं जानता हूँ आप सभी तो ये फाइल कैमरा जो फाइल फेल है इसको प्रॉब्लम ठीक करने में आपको बहुत अच्छी तरह का आती है। और आप लोगों को ये कहना चाहता हूँ, ये वीडियो स्किप कर दे, इसमें टाइम वेस्ट मत करना। और नए जो टेक्नीशियन है उसका बहुत ही काम आएगा। आप लोग देख लीजिए नए जो टेक्नीशियन है, ठीक है। तो दोस्तों, मैं यही कहना चाहूँगा कि वीडियो को लास्ट तक और एंड तक देखते रहिए, ठीक है। और अगर अच्छा लगा तो आपको कमेंट तो करना ही है और एक लाइक दबा दीजिए। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है इसको दबा के रखिए ताकि जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिल सके, नए नए जो वीडियो। तो दोस्तों, आप देख लीजिए फ्लैशिंग पूरा हो गया है 100%। और पास जो ग्रीन वाले जो बटन है पास दिखा रहा है। तो फ़ोन को रिमूव करके हम बैटरी लगा के फिर से ऑन करता हूँ। तो देखता हूँ ये कैमरा का प्रॉब्लम सही हुआ कि नहीं हुआ। पहले फ़ोन को ऑन होने दीजिए। देखिए ऑन हो गया और कैमरा को ऑन करना है। कैमरा ओपन हो गया। देखिए ये तो बढ़िया कैमरा तो सही है,
मेरा फॉल्ट और फ्रंट कैमरा का। और मैं फ्रंट कैमरा को घुमा देता हूँ। देखिए, पहले जो प्रॉब्लम था, कैमरा एरर आ रहा था, अब प्रॉब्लम सही हो गया। ठीक है, और वो भी बिना किसी डाटा लॉस। ठीक है, कोई भी डाटा लॉस नहीं होगा आपको, खाली सिस्टम फाइल जो है वो चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। तो तब तक के लिए धन्यवाद। और मिलता हूँ अगले वीडियो में। ठीक है, तो बेल बटन दबा कर रखिए, तो आपको नेक्स्ट वीडियो जो हम दिखाऊंगा आपको, वो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।